तो दोस्तों, सुना होगा आपने, बत्तख की क्वैक क्वैक इको क्यों नहीं करती? अरे हाँ, आज इसी मिस्ट्री को सुलझाएंगे। क्या कभी सोचा है आपने, बत्तख भाई की आवाज कभी इको क्यों नहीं देती? सच्ची बात है यार, बत्तख की क्वैक इको नहीं देती, गूंजती भी नहीं। साइंटिस्ट लोग अभी भी इस पे रिसर्च कर रहे हैं, लेकिन एक बात तो पक्की है कि बत्तख की क्वैक की फ्रीक्वेंसी और वेवफॉर्म इतने अलग होते हैं कि हवा में मिलकर वो गायब हो जाते हैं। जी हाँ, गायब। और भी मजे की बात यह है कि बत्तख जब क्वैक क्वैक करता है तब साउंड वेव्स बहुत ही कम बनती है, तो इको होने का तो चांस ही नहीं बनता। सोचो, कितनी अजीब बात है ना। तो दोस्तों, अगली बार जब बत्तख की क्वैक सुनाई दे तो ये राज याद रखना, मजेदार और मिस्ट्री वाला फैक्ट है ना। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो, शेयर करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक हंसते रहो, मस्त रहो।